أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Dear students, today we are starting the reading and explanation of unit number 6 Status of Women in Islam Unit number 6 Status of Women in Islam According to the previous method, I will read the text as a model reading and then I'll explain the text in Urdu. During the reading session, all the students would follow me and I will inshallah repeat the difficult words twice. So keep attention during the reading session. Aziz Tulba, aaj hum unit number 6 status of women in Islam ki reading aur explanation karenge. सबका तरीक़ाकार के मुताबिक मैं मॉडल रीडिंग के तौर पर टेक्स्ट को पढूंगा. आप तमाम स्टूडेंट्स ने रीडिंग सेशन के दौरान गौर से सुनना है रीडिंग को और फॉलो करना है मुझे. जो मुश्किल वर्ड्स होंगे, अल्फाज होंगे, उनको मैं दो मरतबा दोहराऊंगा. आप लोगों ने भी रिपीट करना है ताकि आप लोगों की प्रोनाउंसिएशन उन वर्ड्स की अच्छी हो जाए. फिर बाद में मैंने इसी टेक्स्ट को उर्दू में एक्सप्लेन करना है. तो गौर से सुने. पेज नंबर 47 अपनी बुक पर, पेज नंबर 47 खोलें, पेज नंबर 47 खोल लें. तमाम स्टूडेंट्स लुक एट द पेज नंबर 47. Here your unit number 6, status of women is in Islam. Status of women in Islam. I am starting the reading. Listen carefully and follow me during reading. I am starting the reading. Follow me. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Islam recognizes the status of women as being equal to that of men. Islam recognizes the status of women as being equal to that of men. Hazrat Muhammad sallallahu alaihi wasallam declared, "Women are the twin halves of men." Hazrat Muhammad sallallahu alaihi wasallam declared, "Women are the twin halves of men." The position of a mother is very much exalted in Islam. Hazrat Muhammad sallallahu alaihi wasallam said, Paradise lies underneath the feet of the mother. Similarly, Hazrat Muhammad sallallahu alaihi wasallam clearly said, "The best among you is the one who is best toward his family." This shows how high Islam rates the position of woman as a wife. The Holy Quran
openly condemns the pre-Islamic behavior, when people used to bury their newly born daughters alive. Moreover, in the economic sphere, a woman can earn money, and possess property, just as a man can do. The best example before us is that of Hazrat Khadija radiallahu ta'ala anha, who looked after the business of her father after his death. The Holy Quran says, "Men shall have the benefit of what they earn." And women shall have the benefit of that they earn. The women were also entitled to get a portion, of what the parents and the near relatives leave, History of Islam tells us that the care of children did not prevent women from helping the soldiers in the battlefield. In addition to giving proper place to women in the society, Islam encourages women to play their role, in the development of the country. ये था आज की लेसन यूनिट नंबर 5 की रीडिंग का सेशन. अब मैं इसको उर्दू में आप लोगों के लिए दोहरा रहा हूँ, इसकी एक्सप्लेनेशन करूँगा. हमारे पास जो यूनिट का टाइटल है वो है स्टेटस ऑफ वुमेन इन इस्लाम, यानी इस्लाम में औरत का मकाम, इस्लाम में औरत का मर्तबा या मकाम, स्टेटस कहते हैं मर्तबा या मकाम को. इस्लाम औरत को वही मकाम और मर्तबा देता है जो मर्द का होता है. तो इस यूनिट में औरत के मकाम का तذکرہ किया गया है जो इस्लाम ने उसे दिया है. हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे जो पाक पैगंबर हैं, प्यारे नबी हैं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, वो फरमाते हैं कि औरतें जो हैं वो मर्दों का आधा जुड़वां हिस्सा हैं, यानी लाजिम व मलजूम हैं. औरतें मर्दों के लिए लाजिम व मलजूम हैं.
इस्लाम में माँ की हैसियत को बहुत ही बुलंद करार दिया गया है, जिसका एक मजहर जो है वो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस भी है, सेंग भी है कि जन्नत तुम्हारे माँ के कदमों तले है, ये मशहूर हदीस है। तो इसके वजह से, इस हदीस की रूह से हमें पता चलता है कि इस्लाम ने औरत होने के नाते, माँ होने के नाते औरत का कितना बुलंद मकाम रखा है। इसी तरह नबी करीम सल्लम ने वाज़े किया कि तुम में से बेहतरीन शख्स वो है जो अपने खानदान के साथ, घर वालों के साथ सबसे अच्छा है, और ख़ासकर इस जो हदीस, जो ये हदीस है, इससे ज़ाहिर होता है कि इस्लाम ने एज ए वाइफ, बीवी के तौर पर भी औरत का कितना मकाम रखा है। कुरान मजीद में वाज़े तौर पर उन रवैयों की मजम्मत की गई है जो इस्लाम से पहले बच्चियों के साथ रवा किया जाता था, यानी जब भी कोई बच्ची पैदा होती थी तो उसको दरगोर किया जाता था, जिंदा दफन किया जाता था। तो इस रवैये की कुरान मजीद ने बिल्कुल वाज़े तौर पर मजम्मत की है। इक्तसादी हवाले से भी औरत कारोबार कर सकती है, दौलत कमा सकती है, और इसकी बेहतरीन मिसाल हमारे पास जो है ना, वो हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा, जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अजवाज में से हैं, उनकी है, जो जिन्होंने अपने वालिद की वफ़ात के बाद उनका कारोबार संभाला था। इसी तरह कुरान मजीद हमें बताता है कि मर्द जो कमाते हैं वो अपना कमाई का हिस्सा उससे मुस्तफ़ीद हो सकते हैं, उससे फ़ायदा ले सकते हैं, और औरतें ख़वातीन जो वुमेन हैं वो जो कारोबार करती हैं वो उसका, उन्हीं उस कमाई पर उन्हीं का हक है, वो अगर चाहें तो किसी को दे दें, चाहें तो ख़ुद इस्तेमाल करें। और इसी तरह जो उनके वालिदैन या करीबी रिश्तेदार जो माल और दौलत छोड़कर इस दुनिया से चले जाते हैं, उसमें भी औरत का हिस्सा मुकर्रर किया है इस्लाम ने। इसी तरह औरतें जो हैं उसके बारे में तारीख इस्लाम हमें बताती है कि बच्चों की निगहदाश्त जो होती है, देखभाल जो होती है, उस जिम्मेदारी होने के बावजूद भी ख़वातीन साबका दौर में जब गज़वात होती थी या सरिया वगैरह होते थे, जंगी होती थी कुफार के साथ, मुशरिकीन के साथ, तो उसमें मर्दों के शाना बशाना जंग में, बैटल फील्ड में, यानी मैदान जंग में होती थी। तो औरतों को सही मकाम के लिए इस्लाम जो है ना, इनकी हौसला अफजाई करता है कि वो अपना किरदार माशरे की भलाई के लिए अदा करें। इस सिलसिले में भी इस्लाम औरतों की हौसला अफजाई करता है, करेज करता है। तो ये था आज का आप लोगों का लेक्चर, जिसमें हम लोगों ने यूनिट नंबर 5 की एक्सप्लेनेशन की और रीडिंग की। तो इसको बार बार सुने ताकि आप लोगों को जो मुश्किल वर्ड्स हैं वो सही तरीके से याद हो जाएं, सही तरीके से प्रोनाउंस कर सकें आप इनको। टेक केयर, अल्लाह हाफिज़।